फ्रेंड्स। आज से हम अपना नया घर बनाना शुरू कर रहे हैं। आप लोग सपोर्ट करते रहो, आपका प्यार ही हमारी ताकत है। हमारा नया घर पूरी तरह से तैयार हो गया। ये सब आपकी सपोर्ट की वजह से संभव हुआ है। मिलो मेरे दोस्त मोटू से। हेलो फ्रेंड्स, मैं अभी उठा हूँ। अब हम सब मिलकर मस्ती करेंगे और घर को सजाएंगे। मुझे तो खाना बहुत पसंद है। केले मेरे फेवरेट हैं। फ्रेंड्स, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दो। आपका सपोर्ट ही हमारी सबसे बड़ी ताकत है। सब्सक्राइब कर दोगे तो पार्टी में और केले मिलेंगे।